अरे ब्रजेश जी, ये क्या कर रहे हो? यार मैं ये चेक कर रहा हूँ, ये जो आइसर ने गाड़ी बनाई है ना प्रो एक्स, कितनी मजबूत है। तो ये क्या है, लोहा कहाँ चुंबक तक है? लगा ये चुंबक है। हाँ। तो लगा कि चेक कर रहा हूँ। हाँ। मेटल मेटल शीशे पे मत लगा देना। शीशा शीशा। हाँ। पूरा केबिन मेटालिक है। सॉलिड बनाई है गाड़ी। सॉलिड गाड़ी है, अच्छा। क्रैश टेस्टेड है, बताया नहीं। ईवी है, कौन सी है? नहीं, ईवी नहीं है, डीजल है। डीजल आ गई। हाँ। दोस्तों आइसर प्रो एक्स डीजल में आ गई भाई। इसका डिटेल वीडियो हम बना रहे हैं, आप हमारे चैनल को फॉलो करें, वहाँ जाकर के आप देखें। क्यों सर, है कि नहीं?